आज हम लकड़ी लेने के लिए आए हुए हैं। गांव में गैस नहीं है, लकड़ी हम जलाने के लिए इस्तेमाल करते हैं। मेरा काम नहीं है, ये तेरा काम है। किसी को ना करना मेरा काम नहीं है। मैं किਵੇਂ किसान जा के आपका मेरिया दिया जवान बैठियां मैं परनावणी ना मैं नहीं लगा बना मैं मार दिया मैं जीता हां मैनू दियो तेन होश है कि नहीं ना सलाम ना दुआ मैनू दियो ना फड़ आजा आवाज घट ही रहंदे नहीं आजा बस आउना मैं लाना इनू सही हो वेखी खले ना आ जाई पहाड़ी ते चढ़ी है जनानी तू फोटो वीडियो बना तू मैनू बना वे चल हम तेरी बनावा